हेलो फ्रेंड्स, ये है फायरबोल्ट की अनबॉक्सिंग जो कि अभी न्यूली लॉन्च हुई है फायरबोल्ट ने। और सबसे पहले अनबॉक्सिंग है यूट्यूब पर। इसको लाइक करो, सब्सक्राइब करो और फॉलो करो। ये है फायरबोल्ट की अजॉल्ट जो कि स्टील में आती है। वेट थोड़ा ठीक है, जो मैंने एक्सपेक्ट किया था कि बहुत ज़्यादा हैवी होगी वो नहीं है। और लुक वाइज अच्छी है, वेट है, बिग डायल है। ये देख सकते हैं इसकी अनबॉक्सिंग में। इसके साथ में वारंटी कार्ड वगैरह भी है और एक चार्जिंग केबल है, इजेक्टर है। और सबसे पहली अनबॉक्सिंग है दोस्तों, मैंने आप लोग के वास्ते लाया हूँ। ये मैंने ऑर्डर किया था फायरबोल्ट की साइट से। ये आप देख सकते हैं इसका लुक, फर्स्ट लुक फायरबोल्ट अजॉल्ट का। हाथ में पहनने के बाद भी कैसे दिखती है आप देख लीजिए। मैंने फायरबोल्ट की बहुत बढ़िया यूज़ किया है। ये ऑन नहीं हो रही है, इसको हम लोग चार्जिंग करने के बाद सेकंड वीडियो में आपको अपलोड करके दिखाऊंगा इसके रिव्यूज़ और बेस्ट क्या क्या इसमें फंक्शन है और क्या होना चाहिए था, क्या क्या इसमें एडवांटेजेस है और क्या क्या डिसएडवांटेजेस। ओके, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। खुदा हाफिज़।